देखने वालों, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी खैर से हूँ। आज हम जा रहे हैं इस्लामाबाद स्टेशन पे पहुँच चुके हैं। रात के तकरीबन 3:15 हो चुके हैं। स्टेशन पहुँच चुके हैं। बहुत सर्दी है, बहुत ठंड लग रही है, हवाएं चल रही हैं। देखें आप, अंधेरा छाया हुआ है, क्योंकि लाइट आपको नज़र आ रही होगी, गाड़ी आने वाली है। तो हम जो है बैठे हुए इंतज़ार में कि कब गाड़ी आती है और चलते हैं अपनी मंजिल मकसूद तक। अल्लाह ताला खैर खैरियत से सबको अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचाए, हम सबको भी। तो मैं आपको रास्ते में दिखाती रहूँगी, स्टेशन भी जहाँ पे रुकेंगे वो जगह दिखाऊँगी। ये तो हमारा मेन स्टेशन है जहाँ से हमने गाड़ी पे सवार होना है। ये देखें जी, जगह सुनसान है, बिल्कुल सुनसान जगह है बिल्कुल। साइडों पे कहीं कहीं लोग एक दो बैठे हुए हैं गाड़ी के इंतज़ार में हमारी तरह। ये देखें, ये ऊपर दफ्तर स्टेशन है, ये दफ्तर स्टेशन मास्टर है। सारा जो है बहुत सर्दी लग रही है। हम इस्लामाबाद जाना है, मेरी बेटी का टेस्ट है इंशाल्लाह ताला, एंट्री टेस्ट है। अल्लाह ताला कामयाब करे सब बच्चों को, मेरे बच्चों को भी। तो आज संडे का दिन है। ये देखें जी, हमने टिकट ले ली है, 3 टिकट लिए हैं। बस 5 मिनट तक बाकी हैं। अब देख रहे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच गई है। अब हम सवार होंगे। लोग जा रहे हैं। गाड़ी पहुँच चुकी है। चल बिस्मिल्लाह, हम भी चलते हैं। तो देखा कभी बेचारे कामों से ये भी सफर उठाए। अभी हम बैठ चुके हैं माशाल्लाह। बहुत सर्दी है, गाड़ी में भी बहुत सर्दी लग रही है। मुसाफिर बहुत कम है, अभी भरेगी तो कुछ गर्मी महसूस होगी। और यहाँ तक ही था ट्रेन का, अब फिर ट्रेन चल पड़ी है दूसरे मुसाफिरों को लेकर। हमने इधर ही उतरना था, आगे हम कोच पे जाएंगे इंशाल्लाह ताला। ये देखेंगे, या भटक जाएगी, अल्लाह के हवाले। पौने 6 बजे का टाइम है, अज़ानें होने वाली हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं अपनी मंजिल तक। तो पहुँचे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक पहुँचा। ट्रेन के सफ़र बस यहीं तक हमारा था, तो आगे इंशाल्लाह गाड़ी पे जाएंगे। निकल रहे हैं माशाल्लाह, रोशनी नमदार हो रही हैं। कोच आसानी से मिल गई हैं। अब हम कोच में बैठ चुके हैं। इंशाल्लाह ताला हम रावल पिंडी पहले जाएंगे, वहाँ नाश्ता करेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह ताला आपको दिखाएंगे कि हम कहाँ जाते हैं। इंशाल्लाह इस्लामाबाद जाएंगे। अल्लाह खैर करे।
बाय मेट्रो हम इस्लामाबाद जाएंगे। ये देखते हैं, ये एलिवेटर लिफ्ट है, इधर से हम ऊपर जाएंगे और इस साइड से जो नीचे उतरने का रास्ता बनी है, सीढ़ियाँ हैं। अब हम जाएंगे इंशाल्लाह इस्लामाबाद। देखिए ये मेट्रो देख रहे हैं, ये पिंडी की मेट्रो है। हम ऊपर आ गए हैं। हमारे पाकिस्तान का शहर रावलपिंडी है। माशाल्लाह बैठ चुके हैं और इस्लामाबाद के लिए रवानगी है। बैठ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं टैक्सी में बैठ चुकी हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेरी बेटी का NTS टेस्ट है इस्लामाबाद में, तो अब हम रवाना हो चुके हैं जहाँ पे टेस्ट मेरी बेटी को होगा। दुआ कीजिएगा अभी अल्लाह ताला सब के बच्चों को कामयाबी नसीब फरमाए, हमारे बच्चों को भी अल्लाह ताला कामयाबी दे। हाल से निकल रहे हैं, दे दिए सब निकल चले, सबको कामयाब करें। अब हम इंशाल्लाह यहाँ से टैक्सी पकड़ेंगे। 100 रुपये किराया लगता है। यहाँ से हम मेट्रो में जाएंगे टैक्सी पे बैठ के, तो फिर इंशाल्लाह ताला इस्लामाबाद से निकलते हैं। अब 30 रुपये लगते हैं मेट्रो में बैठ के, जो है वो पिंडी तक जाने में, रावलपिंडी में तक जाने में 30 रुपये सिर्फ लगते हैं। तो इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी रावलपिंडी में। उधर जाके हम पहले खाना खाएंगे, बहुत सख्त भूख लगी हुई है, तो इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती है। चल कोई नहीं, मैं तो चले भी कोई नहीं।
खाना आ गया हमारा, हम खाने लगे हैं। आपसे मैं बाद में मिलती हूँ। यहाँ तक ही था। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम ट्रेन में वापसी के लिए बैठ गए हैं। अब आपसे दुआ चाहती हूँ और दुआ देती हूँ, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाल्लाह।